stripped down to his underwear. Neck deep, he gets into a manhole. He uses a shovel to clear a clogged pit. In the heart of the national capital, he indulges in this most dehumanizing practice of manual scavenging. Manual scavengers like Subhash clear human excreta from open drains with their bare hands. Without protective gear, they get into manholes and septic tanks to physically remove human excreta from overfilled, clogged manholes. They force themselves into choked sewers and open drains to clear human waste and everything else we flush down our toilets. These sewers and manholes are poisonous gas chambers. Many manual scavengers like Subhash have died in manholes, sewers, septic tanks and open drains because of exposure to such poisonous gases in these toxic gas chambers. When alive, they are denied a dignified life. In death, they are denied dignity. They are denied social justice. Yet, the Social Justice Minister of India, Dr. Virendra Kumar, told the Parliament this year that there was no report of death due to manual scavenging in India. Having made such a baseless comment, he went on to say that even when no one succumbed to manual scavenging in India, 941 workers died while cleaning sewers and septic tanks. These comments drew a lot of flak from human rights activists. In the course of our investigation, we spoke to many families of manual scavengers who died recently while manual scavenging. These statements of family members are proof of how the system has a callous disregard for the plight of manual scavengers who practice one of the most cruel, inhuman and dangerous jobs in the world. We went to Badarpur in Delhi and met Karan Singh. Karan Singh lost his son Devender to manual scavenging. His son died inhaling poisonous gases in a sewer. The family claims they have not got any support so far from the government. वो टैंक साफ कर रहे थे, टैंक साफ करते करते एक टैंक साफ कर दिया, दूसरा खाली करा, वो गिर गया। उसमें लड़का ट्रैक्टर वाला ही बेहोश हो गया। ट्रैक्टर वो ट्रैक्टर वाले का फिर इलाज करवाया वाले अस्पताल में, एक डेढ़ महीने चला इलाज का, ठीक हो गया, घर आ गया। और उसी मिट्टी लगा दी वाले। We also met this man, Rajiv Singh, who lives in NSA colony in Shahdara in Delhi. Rajiv's story is shocking. He lost his brother-in-law Ravi Singh to manual scavenging. He says that his brother-in-law was forced to get into a manhole, and he got into the manhole when he was told that if he didn't physically get into the dangerous pit, he would not be paid wages for the work done the previous day. जबरदस्ती करके कि अगर तुम ये काम नहीं करोगे तो हम तुमको कल की भी दिहाड़ी नहीं देंगे, क्योंकि हमको पहले ही दिन बुलाया था शनिवार को, ठीक है, फिर रविवार को बुलाया था। तो रविवार को हम जब गए थे तो उन्होंने हमसे बोला कि अगर तुम सीवर साफ नहीं करोगे, ये वाला इसके अंदर नहीं उतरोगे, तो हम तुम्हारी कल की दिहाड़ी नहीं देंगे। मैंने ठीक है साहब, फिर मैंने फिर भी मना करके हम काम छोड़ चल दिए। फिर वो ज़्यादा ही ज़बरदस्ती करने लगे, फिर ज़बरदस्ती अब हमें दो दो दिन की दिहाड़ी नहीं मिल रही थी, मजबूरन हमें उतरना पड़ा बिना सपोर्ट के, बिना कुछ के, रस्सी के सहारे नीचे उतारा। अंदर उतरने के बाद जैसे ही अंदर आधे आधे सीवर में ही घुस पाए होंगे, इतने में उनका दम घुटने लगा। जब हम ऊपर को खींचना चाह, नहीं खींच पाए, वो नीचे ही गिर गए थे, बेहोश हो गए, वहीं के वहीं गिर गए। दूसरे लड़के संजय, वो जब संजय उतरा था नीचे, उसे उतारा था, वो भी उधर ही रह गया था। फिर हम लोगों ने शोर मचाया इधर कड़कड़ूमा कोर्ट पर, तो वहाँ से सब लोगों ने करके काफ़ी हेल्प करी BSS वालों ने, उन्होंने फिर फ़ोन करके इन्हें बुलाया था फायर ब्रिगेड वालों को, उन लोगों ने आके उसे निकाला था। निकालने के बाद रवि जो मेरा साला था उसकी तो ऑन द स्पॉट डेथ हो गई थी। राजीव, who himself is a manual scavenger by profession, says he is appalled at the statement of the minister. He says he has video evidence to show that his brother-in-law Ravi's death was due to manual scavenging. सर बिल्कुल गलत है, ये तो झूठ बोल रहे हैं बिल्कुल सरासर। हमारे पास, मेरे पास तो उसका प्रूफ भी है, अंदर जो वीडियो वगैरह मेरे पास अभी भी है, जिस टैंक में उतरा था वो, उस टैंक की वीडियो उसकी, उसके चप्पल वहाँ पर है, जिस रस्सी के सहारे जिस ठेकेदार ने घुसेड़ा था वो भी मेरे पे वीडियो रखी हुई है। On one hand, the social justice minister says that people have not died in the country due to manual scavenging, but on the other hand, he says that 941 people have died cleaning sewers and septic tanks. What are these people cleaning in sewers and septic tanks? What is the definition of manual scavenging? This is the official gazette published by Government of India.
According to the Prohibition of Employment as Manual Scavengers and their Rehabilitation Act of 2013, a manual scavenger is defined as a person engaged or employed at the commencement of this act or at any time thereafter by an individual or a local authority or an agency or a contractor for manually cleaning, carrying, disposing of, or otherwise handling in any manner human excreta in an unsanitary latrine or in an open drain or pit into which the human excreta from the insanitary latrines is disposed of or on a railway track or in such other spaces or premises as the central government or a state government may notify before the excreta fully decomposes in such manner as may be prescribed and the expression manual scavenging shall be construed accordingly. The definition of manual scavenging is clear as crystal in the legal records of the government. Yet, the death of these manual scavengers do not even get registered as death due to manual scavenging in the government registers. The minister has not understood the pain of the people. And minister is not actually is aware of the whole issue. So he has just come and he want to give the technical statements. So when he says that manual, it is not manual scavenging. So we will definitely argue that it states very clearly in the 2013 Act, clearing, carrying, disposing human excreta in any manner is a manual scavenging. So when the people are entering into the sewage and septic tank without touching the human excreta, how they will clean? They are entering into the shit actually. So how can you say that? We decided to speak to many more families who lost their near and dear ones to manual scavenging. Karamveer, who lives in Shahabad Dairy, lost both his father and brother to manual scavenging. Karamveer's father Satveer died at the age of 60. He had worked for 25 years as a manual scavenger. Karamveer says his family lost two members, but still the government did not give them any compensation. वो सीवर में घुसे पड़े थे, उनके क्या नाम है गैस लग गई और यहाँ पे घर पे आए, उनके पूरे पसीने में पसीना हो चुके थे, वो सर्दी की बात है, ये सर्दी थी ना, सर्दी की बात थी दिसंबर की, और वो पसीना पसीना होए ना, वो बोला मेरे को गैस लग गई है और मेरे को ना डॉक्टर के पास लेके चलो। डॉक्टर के पास लेके गए, उसको कुछ आराम नहीं पड़ा, उसके सांस फूल गए, मृत्यु हो गई उनकी। सरकारी बंदे लोग होते हैं, वो सीवरों में घुसते हैं, वो कम से कम उनको इतने उनको सुविधा मिलती है हाथों में पैरों में हर चीज में, हमारे को कुछ भी सुविधा नहीं थी, तभी तो हमारे पापा जी की डेथ हो गई, नहीं तो हमारे पापा जी मरने वाले थोड़ी थे, उनको भी मास लगता और क्या नाम है उनको भी थोड़ा पैराव अच्छा मिलता, तो वो मरते नहीं, वो जीते, वो अट्ठे कट्ठे थे, बीमार नहीं थे, कोई सोचे बीमार थे, अट्ठे कट्ठे थे, अच्छे मूछों वाले थे, बढ़िया बात करते थे, आदमी भी डरता था उससे। अब वो गैस क्या के क्या करेगा बंदा, आप भी नहीं कुछ कर सकते ना हम कुछ कर सकते हैं। Karamveer also told us that he does this wretched work because of his helplessness. What he said next was beyond shocking. सर आप ही बताओ, लेटरिंग में घुसेगा कोई भी है सर, टट्टी के अंदर कोई भी जाएगा सर, वो आप ही सोचो, आप लोग नहीं जा सकते तो हम कैसे चले जाएंगे सर, इतनी फिसलन रहती है सर उसके अंदर, जब घुसते हम इतनी फिसलन रहती है कि पूछो मत सर, हम उसके अंदर गिर भी जाते हैं सर, और ऊपर से पलस में पानी गिरता हमारे सर के ऊपर, लेटरिंग ही गिरती है पूरी, पानी की तो छोड़ो आप, लेटरिंग ही गिरती है सर पे हमारे, वो झेलनी पड़ती है सर, गरीब आदमी है, पेट के लिए झेलनी पड़ती है, लेटरिंग में गू में काम करके आते हैं सर, हमारे को डर रहता हमारे बच्चे का ना कुछ बीमारी लग जाए सर, हम क्या करें, उसी हाथ से तो लेटरिंग साफ करते हैं, उसी हाथ से अपने बच्चों को रोटी खिलाते हैं सर, इस सैनिटाइजर मार लो फलाना कर लो, इससे क्या होगा सर, गंद तो गंदी है ना, फिर भी हमारे कोई नहीं समझता सर, कोई भी नहीं समझता हमारे को सब समझते हैं कीड़े मकोड़े हैं, काम करवा लो और इनको भगा दो यहां से। When we asked Karamveer about the minister's statements, he was angry. He said his father died due to manual scavenging, but he did not have enough money on him to cremate his father. He says he doesn't have a voice because he is poor. हम तो झूठी मानेंगे सर, हमारे को सुविधा नहीं है, पापा हमारे गुजर गए, यहाँ पे यहाँ शमशान भूमि 26 सेक्टर की शमशान भूमि है, वहाँ पे बह कहते हमने तो चंदा उगा के ना, आप जैसे उसे चंदा उगा के जब अपने बाप को लकड़ी दिया था हमने, हमारे पास तो पैसे भी नहीं थे, वहाँ तो शमशान भूमि में पैसे मांगते हैं, 3,000 रुपये 5,000 रुपये मांगते हैं सर, पैसे जमा करोगे तभी मुर्दा को जलाएंगे, नहीं तो कोई जलाएगा नहीं मुर्दा को, किसी पे 10 किसी पे 20 किसी पे 40 किसी पे 50 जब जलाया था हमने तो। We spoke to many more people. We met Jaleshwar Prasad at Delhi Cantonment area,
We were taken aback when he told us that he has worked in these toxic gas chambers so much that he is even aware of the different types of poisonous gases. He goes on to explain. सीवर के अंदर गैस भी तीन प्रकार के आते हैं होता है एक तो गैस मीठा मीठा लगता है इंसान नीचे जाएगा तो उसको जिसे टोफी खा रहा है वैसे लगेगा एक लगेगा जिसे मिर्ची आँखों में डाल दिया मिर्ची की तरह आँखों में डाल दिया एक रहता है नॉर्मल कि ऐसे ही हवा में लगेगा कि बहुत अच्छा लग रहा है इसके अंदर ठंडा ठंडा तीन प्रकार के गैस इसके अंदर होता है मर जाते बंदे वो गैस लग जाएगा जो मीठा मीठा वो मर जाता है बंदा अब उसको पता नहीं चलेगा वो सोचे हम उसको क्या पता वो तो जा रहा नीचे कई तरह की गैस होती है इसके अंदर कई तरह की भसूड़ी होती है इस चक्कर में कोई बंदा समझ नहीं पाता है अंदर बंदा शिविर के अंदर घुस के लंबे शिविर के अंदर कोई इस चीज़ को कोई देख नहीं पाता घमस लेके अंदर बहुत ज़्यादा मिर्ची लगती है आँखों में बहुत ज़्यादा महसूस होता है अंदर की जड़ में बंदा सीधा बोलता बाहर निकलो भाई यहाँ शिविर के पास अगर चलो हम काम छोड़ देंगे इस चीज़ को कोई दूसरा बंदा तो करेगा चलो हम छोड़ देंगे दूसरा बंदा तो कोई करेगा उस बंदे के साथ भी ऐसे होगा क्या We spoke to many more manual scavengers. What angers them is the apathy from the government. Chitra Singh told us that their condition is so deplorable that sometimes when a manual scavenger dies in a manhole, no one cares to even lift the dead body out. कुछ सरकार बिल्कुल झूठ बोल रही है। तीन तय वहाँ मरे थे तिलकनगर में। एक यहाँ मरा था इसमें ये स्कूल है जो क्या बोलते हैं इंजीनियर कॉलेज में। यहाँ मरा था हमारे समाज के हमारे को पता लगता है ना भाई वहाँ इतने आदमी मर गए सरकार तो कीड़े मकोड़े सरकार थे सरकार तो उन जो रजिस्टर में नाम तड़के हाजिरी लगेगी उनकी उनको सब कुछ मिलेगा जूते मिलेंगे टोपी मिलेगी मास्क मिलेंगे साबुन मिलेगा तेल मिलेगा उनके लिए सारी सुविधा है हमारे लिए क्या है कुछ भी नहीं है गवर्नमेंट क्या कर रही है हमारे लिए कुछ नहीं कर रही अगर जब वहाँ काम करते करते मर जाओ ना हमारे लाश भी कौन उठा कर ले आओ कोई एम्बुलेंस बुलाने वाला भी नहीं हो पे जैसे सरकारी बंदे उनको तो सबके में सुविधा मिलती है उनको तो मास्क भी मिलता है जूते ही मिलते हैं सबके में जैसे हमारे वर्ग प्राइवेट जैसे काम करे आपका काम कर दिया और दूसरे का काम कर दिया उनके लिए तो कोई सुविधा नहीं हमारे वर्ग का वहाँ मर गया तो को उठाने वाला नहीं मौत तो होती रहती है सीवर लाइन का काम ही ऐसा है जी सीवर लाइन का ये काम ही गंदा है सर ऐसा तो है नहीं है सीवर लाइन में तो मौत वगैरह होती रहती है ये तो गलत है बाकी अगर वो कह रहे हैं उनके पास रिकॉर्ड है तो उसको दिखा दीजिए सरकार यूँ बोल रहे कोई बंदा मरा नहीं क्यों नहीं मरा भाई बंदा वो तुमने देखा एक एक किसी के नरक देखते सुबह सुबह आके लैटरिंग बैटरिंग हमारे हाथ में रहते बिल्कुल मोटी मोटी यूँ करके किसको बोलते हैं मोदी थोड़ा ठाना आएगा इसको तो कोई प्रधानमंत्री थोड़ा ठाना आएगा इसको हम साफ करते इस चीज को हमें पता है ना कौन बंदा कैसे कर रहा है कैसे नहीं We met Darshan in Shaba Dairy in Delhi. He told us that two of his co-workers had died from manual scavenging. सर यहाँ मेरे सामने जो हमारे स्टाफ के आदमी काम करने वाले दो मर चुके हैं सीओर से ही एक तो इंजीनियर कॉलेज में मरा था जी सर नहीं उसको कुछ मिला वो कुछ तो गैस ने मार दिया वो कुछ पानी का ज्यादा प्रेशर सीओर होते 20-30 फुट गहरे इंजीनियर कॉलेज की बड़ी लाइन है उसमें एकदम प्रेशर से पानी खुल जाता पाइप के अंदर ही चला जाए आदमी लाश भी नहीं मिले अब वो छोटे मोटे सीवर हो तो उसमें तो बच जाए आदमी थोड़ा बहुत ऊपर उठ जाए नीचे बैठ जाए कुछ कर लेगा एडजस्ट उसमें बम्बू होते हैं बड़े सर 10-10, 12-12 इंची के पाइप है उसमें आदमी एकदम पानी प्रेशर से आता है तो ज़्यादा तेज होता है वो आदमी को खींच ले जा सकता है वो ठेकेदार ही बग गया ना उसको कुछ दिया ना कॉलेज वालों ने दिया ना गवर्नमेंट ने दिया तो सर झूठी है बात तो जब जब हमारे सामने हमारे साथ का आदमी मरा है उसको कोई सहायता नहीं हुई तो हम कैसे यकीन कर ले Darshan also told us that manual scavengers like him are exploited by private contractors. They bag huge contracts from the government and they in turn hire manual scavengers for cheap labor. While doing this, they flout rules, they don't provide them with protective gear, they neither give them enough money nor compensate their families when there is a death or serious injury. He says all this happens under the watch of the government and the government is just a mute spectator. ठेकेदार किसी से सरकार वाले आदमी से ठेका ले लेता है वो हमारे गरीब आदमी को पकड़ा देता सस्ते में भाई 50 का ले लिया इनको 20 में दे दो ये सारा काम करते रहेंगे वो कमीशन कमा के यार वो बीच में सड़ जाता है कुछ हत्या हो जाती है तो भग जाते हैं In India, manual scavenging is banned under the Prohibition of Employment as Manual Scavengers and their Rehabilitation Act of 2013. Manual scavenging was banned in 1993 itself. And the 2013 Act provides for punishment for engaging people in hazardous cleaning of sewers and septic tanks. But despite the ban, manual scavenging is still practiced in various parts of the country,
Most of these workers are pushed into dangerous holes by their contractors without even providing them with basic protective gear. सीवरेज वर्कर्स अगर काम करने अंदर जाता है तो उसको गम्बूट चाहिए, ग्लव्स चाहिए और वाटरप्रूफ ड्रेस चाहिए, गैस सिलेंडर चाहिए, ऑक्सीजन गैस सिलेंडर चाहिए, हेलमेट चाहिए और मास्क होना चाहिए. ये सब चीज़ें उनके लिए ज़रूरी हैं. ये जिम्मेदारी तो सरकार की बनती है कि अगर किसी को इस तरह से काम करने के लिए बाध्य किया जा रहा है, जा रहा है, तो उसमें उनको सावधानी बरतने की ज़रूरत होती है. तो उसके लिए सरकार को या जो काम करवाता है, कॉन्ट्रैक्टर है, वो उसको प्रोवाइड करवाए. But this is not a question of compensation, minimum wages or protective gears alone. Why have manual scavenging at all? Why are machines not being used to clean sewers and septic tanks? Nobody becomes a manual scavenger by choice. It is poverty and helplessness that drives them to take up their shovels and get down these dangerous manholes. But some say it is not just poverty. Social discrimination based on caste and the practice of untouchability is a huge contributing factor. Baiswada Wilson says that manual scavenging is a byproduct of slavery. It is an outcome or the byproduct of the slavery. Core idea about the scavenging has changed. But ideology behind the scavenging has not changed. Now someone can't think that I can hire a person to clean my shit. They know that this is a crime. They know that this is a punishable. They know that it is a prohibited practice. And few are also know that it is a inhuman, obnoxious. But whereas there is another thing is, the caste is linked with this occupation or this kind of a work. That link still people are not willing to understand. अंगूठा छाप है सर जी. हम जिस फाइल पर अंगूठा छुआ वहाँ टेके देंगे जी. हम कहाँ जाएंगे? हम बताओ जी, अगर धक्का मारेंगे तो कोई नौकरी जहाँ निकाल देंगे तो कहाँ जाएंगे? फिर हम कोई मीडिया वाले के पास जाएंगे क्या भाई? तो हमारे को नौकरी लगवा पड़े भाई. मीडिया वाले तो हमारी जरूरत नहीं भाई तेरे को. भाई हम क्यों जाएंगे हम तेरे पास? तुम्हारे पास क्यों आया भाई तू? तो सर जी यही तो बात है. Some others say they take up their shovels and get down the manholes because they are pushed to the extremes. Every day when the choice is between life and death, they choose life, even when they know that death could be staring at their face inside those dark and dangerous holes. क्योंकि यहाँ पर काम धंधा है नहीं, जो भी है ये हम लोग के लिए है. क्योंकि एक तो हम इतने ज़्यादा कोई शिक्षित नहीं है, तो जो काम मिलता है हम वो कर लेते हैं. तो इसी से अभी तो डर के मारे भेजने की उम्मीद नहीं, लेकिन जब भूखे मरने की नौबत आती है तो मजबूरी में साफ करना पड़ता है. कोई शौक से कोई गंदगाई में उतरना नहीं चाहता. हम भी गंदा काम करने से पीछे हटते हैं, लेकिन जब कोई काम ही नहीं है तो क्या करेंगे? कोठियों में काम हमारा फेरी मारने का, जैसे कबाड़ी मारता ना फेरी, ऐसे सर फेरी मारने का काम हमारा. कुछ चलते चलते हमारे को आवाज मार लेता है तो हम उसका काम कर देते हैं सर, 100 में, 150 में, 50 में, जो भी मतलब वो दे हमारे को मुट्ठी बेच के हम वो ही ले लेते हैं सर. अब वही बात है, 200 रुपये नहीं देगा वो तो 80 रुपये तो फिर हम लेंगे नहीं, वो तो फिर बच्चे भूखे मरेंगे सर. 80 रुपये कम से कम दूध, चीनी, आटा, चीनी कुछ तो आएगा सर, करने का मतलब कुछ तो आएगा. This most dehumanizing practice of manual scavenging must stop. The government should rehabilitate these workers and provide them with alternate employment. But it all starts with the first step, to acknowledge the numbers of people who have lost their lives due to manual scavenging. संवेदनशील सरकार ये सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है कि असुरक्षित सफाई प्रथाओं के कारण किसी भी सफाई कर्मचारी की जान जोखिम में ना पड़े. मैनुअल स्केवेंजिंग अर्थात मनुष्य द्वारा मैला ढोना एक सर्वनाश प्रथा है, जिसको रोकने की जिम्मेदारी केवल सरकार की नहीं है बल्कि पूरे समाज और सभी नागरिकों की भी है. वी शुड नॉट हैव द मैनुअल स्केवेंजिंग. इफ वी आर सेइंग दैट वी शुड नॉट हैव द मैनुअल स्केवेंजिंग, देयर इज नो पॉइंट ऑफ अगेन आस्किंग यू गिव द मिनिमम वेजेस. इवन इफ दे गिव द 1 lakh पर डे, इट्स अ प्रोहिबिटेड, इट इज अ क्राइम, यू कैन नॉट एम्प्लॉय एनीवन. But whereas, if you want to take some support to clean somewhere here in the sewage, that should be with the support of the machine, with the human being. So that person will become a skilled because he is operating the machine, and he no need to enter into the sewer line or go and clean anything. और हम तो यही चाहते हैं कि आगे ये जो
सबके साथ जो हो रहा है ये कांड, ऐसा कार्य मतलब सीवर में ना उतार के ना करवाए तो अच्छा, आगे चल के जो हमारे बच्चे के साथ बीता है वो दूसरे के साथ बीते। As for Subhash, he says he only wants to save his head while he's in a manhole. That's all he prays for. खाए पिए हुआ तो बढ़िया रहूँगा, अब ऐसे भूखा रहूँगा तो फिर दिक्कत होती रहती है, हाथ बात कटते रहेंगे अपने आप। इसमें कोई घुसता ही नहीं है सीवर में, रिक्स तो है ही, सरकारी काम है। अभी इसमें कुछ ऐसा होगा मना कर किया जाएगा, लेकिन मैं अपने ज़रूरी से जाऊँगा, मेहनत के पैसे तो अपने निकालने, नहीं करेंगे तो फिर हमारा खाली सर सर बच जाए, बाकी सब डूब जाए, कोई दिक्कत नहीं है। हमारा सारी डूब गया तो फिर कुछ ही भी नहीं है, चाहे उसमें भले चाहे 4,000 दें हमें, 5,000 दें, हमारा कुछ तो मतलब नहीं है, हमारा सर बचना चाहिए बस। When some of us have to earn a living staying inside the pits, we must ask ourselves, is it just the system that makes the manual scavengers feel less human, or is it all of humanity?